नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राहुल कुमार है। आज हम बात करेंगे कि अक्सर गाड़ियों में एक समस्या आती है। जी हाँ दोस्तों, अक्सर एक गाड़ियों में समस्या आती है जब उनकी गाड़ी लगभग 1 लाख किलोमीटर क्रॉस कर देती है, या कुछ गाड़ियों में जो समस्या आती है वो आती है इंजन मिसफायर की, जिसे हम बोलते हैं मिसिंग। चलते चलते गाड़ी की स्पीड अचानक से दम तोड़ जाना, कम हो जाना, उसको बोलते हैं मिसफायर। तो इस मिसफायर आता है तो ये क्यों आता है, और फायर होने का सबसे बड़ा कारण होता है कि स्पार्क प्लग, जो स्पार्क प्लग है वो आपका घिसा तो नहीं है, ख़राब तो नहीं हुआ है, उस केस में भी मिसफायर होता है। सबसे बड़ा कारण है ये। उसके बाद करते हैं इग्निशन कॉइल। अगर आपकी गाड़ी में इग्निशन कॉइल है तो वो इग्निशन कॉइल भी चेक करनी पड़ती है। कई बार क्या होता है कि इग्निशन कॉइल भी ख़राब हो जाती है, जिस कारण से इंजन मिसफायर करने लगता है। तीसरी बात करेंगे एयर फिल्टर की। एयर फिल्टर का मतलब ये है कि आपका जो एयर फिल्टर है वो प्रॉपर तरीके से क्लीन होना ज़रूरी है। अगर वो कहीं जाम हो जाता है या उसमें कचरा जमा हो जाता है तो उस केस में हवा प्रॉपर तरीके से इंजन को नहीं मिल पाती है, तो इस केस में भी मिसफायर हो जाता है। चौथा आपको ध्यान रखना है कि फ्यूल इंजेक्टर, फ्यूल इंजेक्टर्स आपका प्रॉपर तरीके से वर्किंग है, गंदा तो नहीं है, उसमें कोई कचरा तो नहीं जम गया है, इसका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जी हाँ, और पांचवी बात करेंगे फ्यूल फिल्टर की। जो फ्यूल फिल्टर है वो प्रॉपर तरीके से नया है या आपने कई सर्विसों से चेंज नहीं किया है तो एक बार उसको भी चेक करवाइएगा। कई बार ऐसा भी होता है कि कचरा जमा होने के वजह से फ्यूल आगे नहीं पहुंच पाता है, जिस कारण से गाड़ी मिसफायर कर देती है। छठे बात करेंगे थ्रॉटल बॉडी। थ्रॉटल बॉडी आपको चेक करानी पड़ेगी, इसकी सफाई करानी पड़ेगी टाइम टू टाइम। अगर ये टाइम टू टाइम सफाई होती है तो इस केस में भी आप आराम से गाड़ी का जो मिसफायर है वो रोक सकते हैं। बात करेंगे बैटरी की वायरिंग आपको चेक करानी पड़ेगी। अगर कई बार मिसफायर कर रही है तो उस केस में इलेक्ट्रॉनिक समस्या भी हो सकती है, तो उस केस में बैटरी की वायरिंग भी आपको चेक करानी पड़ सकती है। और अगर आप ये सब चीज़ें खुद से नहीं चेक कर सकते हैं तो सर्विस सेंटर पे जाइएगा। सर्विस सेंटर पे स्कैनर लगाकर, OBD डायग्नोस्टिक सिस्टम लगाकर एक गाड़ी का मिसफायर चेक किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।